दोस्तों आप सभी का फिर से स्वागत है हमारे YouTube चैनल टेक्नोजीएफ में। दोस्तों यदि आप Realme का फ़ोन यूज़ करते हैं और Realme के फ़ोन में साउंड से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम है तो इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप साउंड से रिलेटेड किसी भी प्रॉब्लम को आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, अगर आपके Realme के फ़ोन में साउंड से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम आ रहा है तो इस वीडियो को आप पूरा एंड तक देखना, 100% आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो गाइज़, अगर आपके फ़ोन में साउंड से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम है तो उसके लिए आपको क्या करना होगा, जाना होगा सबसे पहले मोबाइल के सेटिंग में। तो चलिए मैं यहाँ पर सेटिंग पे क्लिक कर लेता हूँ। सेटिंग पे क्लिक करने के बाद अब आपको क्या करना है दोस्तों, नीचे आना है। नीचे आने के बाद यहाँ पे दोस्तों देखिए साउंड एंड वाइब्रेशन का एक ऑप्शन दिख जाएगा। तो साउंड एंड वाइब्रेशन पे क्लिक कर लेना है। इस पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे दोस्तों, आपके सामने देखिए सबसे पहले इस तरह का इंटरफेस देखने को मिलेगा और यहाँ पे आपको साउंड का जो ऑप्शन है वो आपको चेक कर लेना है कि ये कम और ज़्यादा तो नहीं है। तो आप देख सकते हैं ये जो है मीडिया का ऑप्शन, इस पर जब आप क्लिक करेंगे, इसको अप डाउन करेंगे तो साउंड ऊपर और नीचे होगा। तो देखिए यहाँ पर साउंड ज़्यादा हो रहा है और यहाँ पे कम हो रहा है। तो जो भी आपका ये सेटिंग है सबसे पहले आप इसको चेक कर लीजिए, या आपका कम तो नहीं है। कम होने के कारण क्या होता है, आपके मोबाइल में साउंड की प्रॉब्लम आ जाती है। तो यहाँ पे आप चेक कर लीजिए और इसका वॉल्यूम को बढ़ा दीजिए, ठीक है। उसके बाद नीचे तो यहाँ पर देखिए दोस्तों रिंगटोन का भी यहाँ पर वॉल्यूम का सिस्टम है, इसको भी आप चेक कर लीजिए। जैसे आप बढ़ाएंगे आपका वॉल्यूम जो वो बढ़ेगा। तो इसको आप चेक कर लीजिए, ये कम तो नहीं है आप में, ठीक है, या म्यूट सिस्टम में तो नहीं है, इसको चेक कर लीजिए आप, ठीक है। उसके बाद आपको यहाँ पे नोटिफिकेशन और अलार्म सेम इसी तरह दोस्तों सारा ऑप्शन आपको यहाँ पे मिल जाएगा। पहले आप सारे ऑप्शन को चेक कर लीजिए, ठीक है। ज़्यादातर प्रॉब्लम दोस्तों इसी वजह से आती है, वॉल्यूम का जो भी ऑप्शन है ये सारा म्यूट में रहता है, जिसके कारण आपका साउंड नहीं आता है, ठीक है। अगर ये प्रॉब्लम आपका ठीक है तो इसको आप चेक कर लीजिए। उसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है, दूसरा जो प्रॉब्लम है वो आपको सॉफ्टवेयर अपडेट के कारण होता है। तो सबसे पहले आपको सॉफ्टवेयर अपडेट पे क्लिक करके यहाँ पर दोस्तों आपको आपका जो भी अपडेटेड वर्जन है यहाँ पे चेक कर लेना है, क्योंकि दोस्तों यहाँ पर ज़्यादातर प्रॉब्लम जो है वो सॉफ्टवेयर अपडेट के लेकर भी आ सकती है। तो आपका अगर लेटेस्ट वर्जन में अपडेट है तो अच्छी बात है, और अगर आपका लेटेस्ट वर्जन में अपडेट नहीं है तो आप इसको अच्छे से अपडेट कर लीजिए। उसके बाद आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। और उसके बाद फिर भी सही नहीं हो रहा है दोस्तों, तब आपको क्या है, यहाँ पे हार्डवेयर की प्रॉब्लम हो सकती है। और हार्डवेयर में दोस्तों हो सकता है कि आपके माइक का जो तार है वो छूट गया होगा। तो ऐसे में आपका फ़ोन अगर वारंटी पीरियड में है तो आपको सर्विस सेंटर में जाकर दिखाना होगा, और अगर वारंटी पीरियड में नहीं है तो आप लोकल किसी भी मैकेनिक से दिखा सकते हैं दोस्तों। 200 से 250 रुपया आपको लगेगा और वो आपको ठीक करके दे देगा। तो आई होप ज़्यादातर जो प्रॉब्लम है दोस्तों वो यहाँ पे दोस्तों साउंड से रिलेटेड जो है, यहाँ पर वॉल्यूम का जो ऑप्शन है साउंड का, यही के कारण आता है। तो आई होप इस वीडियो में आप समझ गए होंगे कि साउंड का प्रॉब्लम जो है वो कैसे आप अपने फ़ोन में दूर कर सकते हैं। दोस्तों ये था आज का छोटा सा वीडियो अच्छी लगी हो वीडियो को एक लाइक ज़रूर करना, अपने दोस्तों में शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलना। मिलता हूँ अगले वीडियो में, बाय बाय, जय हिंद।